नमस्कार। मुझे आपको यह बताने में बेहद खुशी हो रही है कि भारत की सबसे तेजी से बढ़ती डायरेक्ट सेलिंग कंपनी डॉक्टर नेचर वेलनेस, जिसने लाखों लोगों के जीवन में वेलनेस लाकर बदलाव लाया है। इसीलिए इस 14 सितंबर को नई दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में डॉक्टर नेचर वेलनेस अपनी चौथी वर्षगांठ मना रही है। मैं अभिनेत्री और टैरो कार्ड रीडर पूनम चांदोरकर आपको इस भव्य समारोह में शामिल होने के लिए तहे दिल से आमंत्रित करती हूँ। मैं डॉक्टर टीपी तिवारी और नेचर की पूरी टीम को बधाई देती हूँ। आप सबको आना है। धन्यवाद।